और अब आपको दिखाएंगे एक ऐसी एक्सक्लूसिव टेक्नोलॉजी हमारे शो पे जो ना आपने कभी देखी होगी ना कभी सुनी होगी. दिनेश, डू यू लाइक म्यूजिक? I love music. In fact, music is always in my mind. तो दिनेश के जैसे ही म्यूजिक लवर्स के लिए और आप जैसे के लिए हम अगर आपके रूम को बना दें पूरा म्यूजिकल तो कैसा रहेगा? Really? That's not possible. Sound room. Really? A new technology. Take a look. Well, no prizes for guessing कि मैं आज कहाँ पर हूँ, लेकिन I'm sure आप थोड़े से तो हैरान हो रहे होंगे कि आज टेक्नोलॉजी में हम डिजाइनर स्टोर में क्या कर रहे हैं. Well, मुझे थोड़ी सी शॉपिंग करनी थी, so here I am. But guess what we found for you, for all those technology freaks out there, हमने आज एक डिजाइनर स्टोर के बीचों बीच एक technology driven music room देखा है. Sounds interesting, right? Trust me, ये दिखने में भी उतना ही interesting है. Let's know more about this music room. Let's go. Hi Abhishek, welcome to Zee Business. Yes, so काफी अलग कॉन्सेप्ट है, काफी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है और काफी नया कॉन्सेप्ट है. क्या कॉन्सेप्ट है ये बताइए इसके बारे में. एक ऑडियो फाइल का या म्यूजिक लवर का ये पर्स्यूट होता है कि वो म्यूजिक इस तरह से सुने जैसे कि वो आर्टिस्ट उनके सामने बैठ के बजा रहा है. एंड दिस रूम इज purely designed with no budget in this thing with no budget constraint. आप बोलते हैं कि एक मुझे ultimate listening experience चाहिए जिसमें कि my experience should be second to none. So this is a product of that kind of love and passion and putting things together to create the feeling of having a live performance in front of you. Abhishek, काफी सारे यहाँ पर इक्विपमेंट्स हैं. जी हाँ, तो लेट्स जस्ट स्टार्ट वन बाय वन, एक एक करके आप सबके बारे में बताइए. के हिसाब से सबसे पहले आपको स्पीकर साइज डिटरमिन करना होता है जो कि आपको अल्टीमेट साउंड क्वालिटी भी दे सके और उस रूम के लिए एडिक्वेट हो. तो इस रूम के लिए हमने चुना PMC का MB2AC, साथ में प्री एम्पलीफायर जो है इसका ट्यूब बेस्ड प्री एम्पलीफायर है. इसमें सारा एम्पलीफिकेशन ट्यूब से होता है, वाल्व्स जिसको बोलते हैं. और प्री एम्प के अंदर फोनो स्टेज बिल्ट इन है, लैपटॉप से हम म्यूजिक बजा सकते हैं. हम इसी को डायरेक्टली हम टर्नटेबल से कनेक्ट कर सकते हैं. दिस इज कनेक्टेड टू द प्री एम्प इज कनेक्टेड टू द पावर एम्प. पावर एम्प में हमने चुना मोनो ब्लॉक पावर एम्प रनिंग ऑन KT122 ट्यूब्स विद अ पावर बैंक ऑफ 450 मैकफैरड्स ऑफ कैपेसिटेंस व्हिच इज कॉल्ड द सुपर ब्लैक बॉक्स. एंड ये जो हमने चुना है ये कार्बन केबल है, इज कॉल्ड द थर्ड. इसमें 12 मिलियन स्ट्रैंड्स ऑफ कार्बन से उसको एक सुपर कंडक्टर की तरह से बनाया गया है विच कैन कंडक्ट lots of low energy and you know jo aapki electricity hai ekdam move karti hai without any distortion. My god, so that is like too much of technology for one music room and I think kafi physics yahan par apply ki gayi hai. Abhishek, you were mentioning ki is room mein precision ki kafi zarurat hai ki jo bhi yahan par jo furniture hai ya har cheez ki jo placement hai wo kafi bariki ke sath hi kafi soojbooj ke sath ki gayi hai. Tell us something about that. The position of that equipment in that room and your seating position with reference to the speakers is very very important. So जब हम एक speaker को position करते हैं तो हम कोशिश ये करते हैं कि listening position से जो speaker का distance है and the distance between the speaker and the listener should be an equilateral triangle. That's the first thing. Then you have to make sure that depending on the room acoustics, जैसे इसमें यहाँ पे spline diffuser use किया हुआ है. The spline diffuser basically what it does is it takes the entire energy of the music and diffuses it in a beautiful natural way. जैसे आपको live music एक हर अलग चीज़ों से reflect होकर आपको surround करती है. You feel the sense of being inside a live performance. So in two speakers we create a three-dimensional sound. Well, music तो हर किसी को पसंद होता है, पर music के लिए इस तरह का passion हमने पहली बार देखा है. And well, if you are also equally passionate, then feel free to contact Mr. Abhishek Gupta, and वो आपको और details के साथ बताएंगे कि कितनी आसानी के साथ, कितनी मुश्किल के साथ ऐसा एक music room आपके घर में भी आ सकता है. Wow, yeah, good for you. Music room for you. Now game review for you. Tumhare favorite sections chal rahe. What are you doing? Shruti, let me concentrate. Main mixed martial arts ki practice kar raha hu. Kaun si game hai Dinesh? Real UFC 2. Take a look the game review. No need for talk. Let's do this. हमें बचपन से ही फाइटिंग गेम्स का शौक रहा है, भले वो स्ट्रीट फाइटर हो या फिर टेकन. ये गेम जो एड्रेनलिन रश देती हैं, उसकी बात ही कुछ और है. और ईए स्पोर्ट्स ने इस एड्रेनलिन रश को दूसरे लेवल पर पहुंचा दिया है विद द लेटेस्ट गेम रियल यूएफसी 2. Our tale of the tape.
for this welterweight bat. The real UFC 2 is full of fights, cuts and glory, जिसमें कोई underdog भी अपने पहले ही bout में champion को ढेर कर सकता है. जब बात UFC की आती है तो सबसे ज्यादा पॉपुलर नाम है रोंडा रोजे एंड कॉनर मैकग्रेगर, और ई स्पोर्ट्स ने रियल UFC 2 में इन दोनों को बखूबी यूज किया है. अगर इस गेम के ग्राफिक्स की बात करें तो ई स्पोर्ट्स ने काफी नंबर्स कमाए हैं, और वो इसलिए क्योंकि हर एक कैरेक्टर को इस गेम में बहुत ही डिटेल्स में बनाया गया है. इन फैक्ट समटाइम्स दे लुक एज रियल एज दे आर इन रियल वर्ल्ड. और पुटिंग द फाइनल टचेस ऑन अ हॉल ऑफ फेम करियर. भले हम इसे NBA 2K के एथलीट्स के लाइकनेस से कंपेयर करें या फिर FIFA के एनिमेशन से, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट विजुअली इंपैक्टफुल स्पोर्ट्स गेम्स एवर मेड. इस गेम में आपको स्ट्राइक्स बिल्कुल रेजर शार्प मिलेंगी, और हर एक फाइटर को ब्यूटीफुली रिक्रिएट किया है. इस गेम को आप असली तब एक्सपीरियंस करते हैं जब ऑक्टागन रिंग में खड़े होते हैं. अपने ओपोनेंट को हराने के लिए आपको तेजी और एक्यूरेसी के साथ कॉम्बोज यूज करने होंगे, और अगर आपने अपने ओपोनेंट को स्ट्रॉन्ग पंचेस और लेग से हरा दिया तो समझ जाइए कि आप इस गेम में माहिर हो चुके हैं. हालांकि फाइट को जीतने के लिए आप अपने ओपोनेंट को रेसलिंग या ब्राजीलियन जूजित्सु से भी हरा सकते हैं, मगर ये कुछ खास काम नहीं कर पाता. इसके मैकेनिक्स को भी काफी अच्छे तरीके से बनाया गया है. एज द एंड रिजल्ट इज सिंपली टू स्ट्रिक्ट एंड कंट्रोल टू अलाउ फ्री फ्लोइंग कॉम्बैट. ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपको इस गेम को खेलने में ज्यादा परेशानी आएगी. इसका गेम मोड इतना अच्छा बनाया गया है कि आप सिंपल ट्रेनिंग से अपने करियर की शुरुआत करते हैं और आप जाते हैं और फाइनली आप खेलते हैं टाइटल चैंपियनशिप. लेकिन सबसे ज्यादा बात जो इस गेम को इंटरेस्टिंग बनाती है वो है इसकी अल्टीमेट टीम. जिसमें आप अपने कस्टम बिल्ट 5 फाइटर्स के साथ एक टीम बनाकर पॉइंट्स कलेक्ट कर सकते हैं. ये पॉइंट्स आपको नए अटैक्स, फाइटिंग स्टाइल्स और इंपैक्ट लेवल को दिलाने में मदद करते हैं. लेकिन UFC 2 की एक चीज जो सबसे ज्यादा निराश करती है वो है लैक ऑफ रियलिटी. हालांकि इसके फंडामेंटल्स बिल्कुल सही हैं, दैट माइट हैव मेड इट फील्स लाइक द रियल थिंग आर मिसिंग. और वो इसलिए क्योंकि 20 से 25 बाउट्स खेलने के बाद आपको रियलाइज होगा दैट एवरीथिंग इज टू स्ट्रक्चर्ड एंड रोबोटिक. इनफैक्ट आप हर एक मूव से पहले ही प्रिडिक्ट कर लेंगे कि नेक्स्ट क्या होने वाला है. हालांकि ये गेम विजुअली कितनी भी अट्रैक्टिव क्यों ना हो, बट दिस इज परहैप्स द बेस्ट एग्जांपल येट ऑफ हाउ डिफिकल्ट इट इज टू स्टिम्युलेट सर्टेन रियल वर्ल्ड एक्टिविटीज विद इन अ वीडियो गेम. चलिए अब इस गेम को रेटिंग्स देते हैं. तो इसके ग्राफिक्स को हम देंगे 9 आउट ऑफ 10, गेम प्ले को देंगे 7 आउट ऑफ 10, और ओवरऑल इस गेम को मिलेंगे 8 आउट ऑफ 10. रियल UFC 2 को आप खेल सकते हैं PS4 और Xbox One पर, और इसका प्राइस है 3,999 रुपीज.